साहिबा को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मेरे लिए आज बड़ी खुशगवार हैरत का दिन है कि मैंने सिक्की साहब से जब हमारा तारुफ हुआ था तो पंजाबी ही लिखती थी, लेकिन इतना खूबसूरत उर्दू लिखती हैं, ये आज पहली दफ़ा ये राज खुला है। हल्का वाबिज़ की मुबारकबाद 10 साल मुकम्मल होने पर। जब हमारे से तो मैं डर गया था कि इब्तदाई मेंबरान ने मेरा नाम नहीं लिया, मुझे परेशानी हुई थी थोड़ी, लेकिन बाद में आपने उसका जिक्र कर दिया। बहुत सारी दुआएं आप सब के लिए और हल्का वाबिज़ के लिए कि इतनी खूबसूरत महफिल उन्होंने सजाई। एक उर्दू कलाम और एक पंजाबी कलाम सुना के जाना चाहूँगा। हब्स में बन के वो जब बादे सबा फूट पड़ी, हब्स में बन के वो जब बादे सबा फूट पड़ी, शाखे अफकार पे गजलों की अदा फूट पड़ी। हब्स में, शुक्रिया, हब्स में बन के वो जब बादे सबा फूट पड़ी, शाखे अफकार पे गजलों की अदा फूट पड़ी, जाने किस समत से वो होश रुबा फूट पड़ी, जाने किस समत से वो होश रुबा फूट पड़ी, कोने कोने से नजर आया कज़ा फूट पड़ी, कोने कोने से नजर आया कज़ा फूट पड़ी। उसने हंसकर थी मेरे कान में एक बात कही, उसने हंसकर थी मेरे कान में एक बात कही, और फिर शहर में हंसने की वबा फूट पड़ी। उसने हंसकर थी मेरे कान में एक बात कही, उसने हंसकर थी मेरे कान में एक बात कही, और फिर शहर में हंसने की वबा फूट पड़ी। मुद्दतों बाद मैं उस पेड़ से लग कर रोया। यहाँ मैं एक और बात ऐड करना चाहता हूँ कि मैं पाकिस्तान में था जब 2 साल रहा, मैंने बेशुमार मुशायरे पढ़े, लेकिन हमारे यहाँ जो जर्मनी में मुशायरों की रवायत है, जो तरीक़ाकार है, जो नज़्म-ओ-ज़ब्त है, जो खूबसूरती है, उसकी एक अपनी जगह है। वो वहाँ पे मैं बहुत मिस करता था यहाँ के मुशायरे, यहाँ के ऑडियंस, यहाँ के शोरा, और उसी हवाले से मुद्दतों बाद मैं उस पेड़ से लग कर रोया, मुद्दतों बाद मैं उस पेड़ से लग कर रोया, और उस पेड़ की शाखों से दुआ फूट पड़ी, और उस पेड़ की शाखों से दुआ फूट पड़ी। सरे महफिल तो मुझे उसने इशारों पे रखा, सरे महफिल तो मुझे उसने इशारों पे रखा, और तन्हाई में आंखों से हया फूट पड़ी, और तन्हाई में आंखों से हया फूट पड़ी। शेर देखिए कि उसने उंगली से हथेली पे मेरा नाम लिखा, उसने उंगली से हथेली पे मेरा नाम लिखा, खुद ब खुद उसकी हथेली से हिना फूट पड़ी, खुद ब खुद उसकी हथेली से हिना फूट पड़ी। ऐन उस वक्त के जब जान लबों पर आई, ऐन उस वक्त के जब जान लबों पर आई, दर्द की शाख पे वो मिसले दवा फूट पड़ी। और इस गजल का आखिरी शेर पेश कर रहा हूँ कि मैंने उस जिस्म को एक बार छुआ तो कंबर, मैंने उस जिस्म को एक बार छुआ तो कंबर, एकदम जिस्म से रंगों की कबा फूट पड़ी। उसने हंसकर थी मेरे कान में एक बात कही, और फिर शहर में हंसने की वबा फूट पड़ी। जेड़ा अथरू आँखें च रुकिया होया है, जेड़ा अथरू आँखें च रुकिया होया है, ओदे विच समुंदर लुकिया होया, जेड़ा अथरू आँखें च रुकिया होया है, ओदे विच समुंदर लुकिया होया है। इस सरूदे बूटे सामिया नहीं रहना, इस सरूदे बूटे सामिया नहीं रहना, किसी ने इसकी जड़ नूं टुकिया होया, इस सरूदे बूटे सामिया नहीं रहना, किसी ने इसकी जड़ नूं टुकिया होया है। सीधा तीर खलो के तैनू किंज वेखा, सीधा तीर खलो के तैनू किंज वेखा, हिजर पहाड़ में कंड ते चुकिया होया है। बैठा नहीं कोई शौक तू दीवा आले विच, बैठा नहीं कोई शौक तू दीवा आले विच, ए ता शोदा वातू लुकिया होया, बैठा
बैठा नहीं कोई शौक तू दीवा ले बेटा शोधा वातू लुकिया होया है वेला उसनू रोज सलामी देंदा है वेला उसनू रोज सलामी देंदा है जेड़ा तेरे दर ते झुकिया होया है। और आप शेर पेश कर रहे हैं कि मैनू जिंदा वेख के कंबर दूजी बार मैनू जिंदा वेख के कंबर दूजी बार मौत दा खबरे सा क्यों सुकिया होया मैनू जिंदा वेख के कंबर दूजी बार मौत दा खबरे सा क्यों सुकिया होया है। क्या बात जेड़ा अथरू अख च रुकिया होया है ओदे विच समुंदर लुकिया होया है।